सब्सक्राइब करें हेल्थ टेक चैनल को और साथ में दबाएं बेल आइकन को दवाओं के बारे में जानकारी सबसे पहले पाने के लिए। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल हेल्थ टेक पे। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं टोरेक्स टैबलेट के बारे में, जो खांसी के लिए बहुत ही अच्छी टैबलेट है। पूरी जानकारी आपको बताएंगे, इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है, कैसे यूज करना है। कृपया वीडियो को पूरी देखें। और फ्रेंड्स, इससे पहले बता दें कि आप हमारे चैनल पे अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह से हेल्थ से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं। तो फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं। टोरेक्स टैबलेट टार्क्यू कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये 10 गोली की एक स्ट्रिप आती है और इसकी MRP है 60 रुपये। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। तो ये इसमें एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड और गुआइफेंसिन होता है, जिसमें एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg और गुआइफेंसिन 200 mg होता है, जो बहुत ही बेस्ट काम करता है। फ्रेंड्स, खांसी, सर्दी जुकाम में जो गले में खराश हो जाती है, सूखी खांसी, कफ, सीने में जकड़न, कफ का जम जाना, अगर इन सब में कोई भी समस्या हो तो ये टैबलेट बहुत ही अच्छा काम करता है। इस टैबलेट को आप ले सकते हैं अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसके साइड इफ़ेक्ट जैसे आपको नींद आ सकती है हल्की, और हरारत, शरीर जैसे सुस्त रहता है, उल्टी की भी समस्या हो सकती है। तो ये सब समस्या अगर होती है तो अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए। और आइए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसे किस तरह से लेना है। तो फ्रेंड्स, इसे 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम एक एडल्ट व्यक्ति ले सकते हैं। अगर इस टैबलेट को खाने से किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है या इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से अगर आपको एलर्जी है तो अपने डॉक्टर से तुरंत संपर्क करना चाहिए और उन्हीं के परामर्श के अनुसार ये दवा लेनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी टोरेक्स टैबलेट के बारे में। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।